तत्पर है और हमेशा से तत्पर रहा है। और आज हम देख सकते हैं कि ये 30 बर्ड यहाँ पर बज्जी आई हुई हैं, जो आप देख सकते हैं कितनी सुंदर हैं, कितनी मनमोहक है। फिट इंडिया की तरफ से ये भैया लोग आए हैं, जिन्होंने इतना अच्छा जीव दया का कार्य किया है, इन सबको रेस्क्यू किया है और आज हमारी संस्था में ये सारे पक्षी डोनेट करने आए हैं। और ऐसे ही हम प्रयास कर रहे हैं कि जीव दया के कार्यों में सभी लोग तत्पर हों और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जीव दया के कार्यों से जुड़ें। इसी के साथ सभी लोग संस्थानों व मैदानों में अवश्य आएँ और ऐसे पक्षियों को अपना पूरा समर्थन दें। इसी के साथ सभी को सादर जय जिनेंद्र।